नॉर्मली बुलेट में एक आवाज़ आती है आगे से जब ब्रेक दबा के शॉकर दबाते हैं, दबाओ ना, ये एक्सल शो का चल रहा है, हमें बस इसमें ग्रीस लगानी है। वो लोग आपसे बोलते हैं शॉकर आवाज़ कर रहे हैं, कौन सा आवाज़ कर रहा है, ऐसा कुछ नहीं होता। ये चीज़ इसके लिए नॉर्मल है। यहाँ पे कट होता है, जिस कट से मिट्टी अंदर घुसती है और यहाँ पे हल्का सा रस्ट आ जाता है। कुछ नहीं करना है, इसको खोल के बस ग्रीसिंग करेंगे, आवाज़ बंद हो जाएगी। एक बार आवाज़ और सुनाओ। ये देखो, व्हील नट खोल के हल्का सा एक्सल बाहर निकालेंगे, पूरा एक्सल निकालने की जरूरत नहीं है। ये देखो, ये जो आप देख रहे हो निशान है ना, ये कचर कचर आवाज़ कर रहा था। तो हल्की सी ग्रीस लगा के बस इसको वापसी लगा देंगे, आवाज़ बिल्कुल बंद हो जाएगी। अब चेक करो दोस्तों, देखो आवाज़ बंद हो गई, बिल्कुल सेट हो चुकी है। ऐसी इंफॉर्मेशन वीडियो के लिए पेज को जो फॉलो करना।